दोस्तों आज हमारे पास है फायरबोल्ट की तरफ से ब्लिज़र्ड स्मार्ट वॉच। ये एक लग्जरी सीरीज़ का स्मार्ट वॉच है। इसके पहले फायरबोल्ट ने क्वांटम नाम का वॉच निकाला था इसी सीरीज़ में। इस बॉक्स में आपको यहाँ पे कुछ फीचर्स मिल जाएंगे। इधर पे कुछ सेंसर्स मेंशन किए हुए हैं। तो दोस्तों ये गोल्ड वेरिएंट है, इसका नाम है आइकॉनिक गोल्ड। इसी में मिस्टिक ब्लैक और ब्रिलियंट सिल्वर वेरिएंट भी आते हैं। तो चलिए देखते हैं बॉक्स में क्या क्या मिलता है। यहाँ पे आपको एक वॉच दिख जाएगी, फुल मेटल बॉडी। यहाँ पे आपको पोगो पिन का चार्जिंग केबल मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एक टूल दिया हुआ है जिससे आप वॉच के स्ट्रैप को एडजस्ट कर सकते हैं। ये यूज़र मैनुअल, ये बुक माई शो के वाउचर, ये वारंटी कार्ड, ये गाना का सब्सक्रिप्शन और ये मेंबरशिप कार्ड। तो वॉच को यहाँ निकाल लेते हैं हम। आप देखेंगे तो ये पूरा स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है और ये हाई क्वालिटी सेरामिक से इसका डायल बना हुआ है। ये कुछ तरीके से रोलेक्स की वॉच की तरह लगता है। चलिए इसका स्टिकर निकालते हैं। इसमें आपको ये दोनों पुश बटन डिस्प्ले ऑन और ऑफ के लिए मिलेगा, साथ ही ये रोटेटिंग डायल मिलेगा आपको वॉच फेसेस चेंज करने के लिए। इसमें कोई भी डेडिकेटेड मेन्यू और स्पोर्ट्स मोड के लिए बटन नहीं है। डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 1.28 इंच का IPS डिस्प्ले है जो कि 240x240 पिक्सल्स के साथ आता है। इसमें कोई भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन नहीं है। बैटरी की बात करें तो इसमें 220 mAh की बैटरी मिलेगी जो कि 2.5 घंटे में चार्ज होती है। ये 15 दिन का स्टैंड बाई टाइम देगी और इसका यूसेज टाइम करीब 7 दिन का है। अगर आप इसे ब्लूटूथ कॉल के साथ यूज़ करते हैं तो ये बैटरी आपको 2 दिन का बैकअप देगी। इसकी बॉडी पूरी स्टेनलेस स्टील की है और ये जो डायल है ये हाई क्वालिटी सेरामिक का बना हुआ है, जिसकी वजह से इसका वेट काफ़ी है, करीब 180 ग्राम्स इसका वेट है। ये वॉच ब्लूटूथ वर्जन 5 को सपोर्ट करता है और IP67 वाटर रेजिस्टेंस के साथ आता है। साथ ही एंड्रॉयड वर्जन 5.0 के ऊपर चलेगा और iOS वर्जन 9 के ऊपर चलेगा। ऐप की बात करें तो ये द फिट ऐप से कनेक्ट होता है ये स्मार्ट वॉच। इसमें आपको 200 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस मिल जाएंगे। चलिए एक डाउनलोड करके देखते हैं। सेंसर्स की बात करें तो इसमें आपको हार्ट रेट, SpO2, स्लीप मॉनिटरिंग, स्टेप काउंट और वुमेंस हेल्थ जैसे सेंसर्स मिल जाएंगे। इस वॉच में 2 इनबिल्ट गेम्स भी दिए हैं, यंग बर्ड और 2048। तो खाली टाइम में इन गेम से आप अपना टाइम पास कर सकते हैं। फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको मिल जाएगा ब्लूटूथ कॉलिंग, म्यूजिक कंट्रोल एंड प्लेबैक, वॉइस असिस्टेंट, स्मार्ट नोटिफिकेशन, अलार्म, कैमरा कंट्रोल, वेदर अपडेट्स, स्टॉप वॉच और टाइमर जैसे फीचर्स। स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो इसमें आपको 120 से भी ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड देखने मिल जाएंगे। चलिए एक फ़ोन कॉल करके इसके स्पीकर का आउटपुट चेक कर लेते हैं। नमस्कार जी में आपका स्वागत है। अपने करंट यानी वर्तमान टैरिफ, प्रीपेड बिल, पॉपुलर रिचार्जेस और खास आपके के लिए तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें नीचे कमेंट्स में बताइए और ऐसे ही टेक वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करें। थैंक यू।